अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, क्या हाल चाल है? ठीक हैं सारे? आई होप के सब खैर और खैरियत से होंगे। ये आज जुमेरात का दिन है और कल बहुत तूफ़ानी बारिश हुई है, रात को भी लगी रही है। इस वक्त ये पिछले बलोच वाला इलाका रवला कोट साइड, बलोच साइड, बलंदरी साइड पे बहुत ही नज़र आ रहा है कि बहुत ही तूफ़ानी बारिश हो रही है। और इधर भी हल्की फुल्की बारिश आ रही है सरसावा और उसके गिरदनवा में। हल्की हल्की इस वक्त बारिश पड़ रही है मेरे ऊपर और हवा बहुत तेज़ चल रही है। तो ऐसे एक दूसरे का ख्याल रखें, अल्लाह करे ये बारिश रहमत साबित हो, ज़हमत साबित ना हो। ये नज़ारे हैं इस वक्त। सुबह से धूप थी और गर्मी भी थी, लेकिन अब अचानक मौसम चेंज हो गया। ये पिछले इलाकों में ये तो इधर भी बारिश आ रही है, हल्की हल्की हवा तेज़ चल रही है। अब पता नहीं होती है या नहीं होती। ये आसमान के मनाजिर। ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है, जो फसलें वगैरह हैं या दरख्त वगैरह हैं वो धुल गए हुए हैं बारिश की वजह से। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।